हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइज, अगर आपका मोबाइल का स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, चाहे आप किसी से बात करते हैं तब, या कोई वीडियो देखते हैं, या गाना सुनते हैं, चाहे गेम खेलते हैं, कोई भी चीज़ करते हैं अपने फ़ोन में, तो आपका मोबाइल का मतलब स्पीकर से आवाज़ नहीं आता है, बहुत कम आता है, या कभी कभी आता ही नहीं है, या पहले नया फ़ोन में आता होगा और अभी बहुत कम हो गया है। तो आपके साथ भी स्पीकर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आज मैं आप लोगों को बस एक सेटिंग बताने वाला हूँ, जिसको अपने फ़ोन में आपको एक बार ऑन करना है। उसके बाद आपका मोबाइल का यह स्पीकर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, नया मोबाइल की तरह आवाज़ आने लगेगा। बिल्कुल फ्रेश, जैसे नया मोबाइल में आवाज़ आता था वैसे ही पहले के जैसा आवाज़ हो जाएगा। तो चलिए बताते हैं वो सेटिंग क्या है। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए करना क्या होगा, आपको अपना मोबाइल का जो मेन सेटिंग है उसको ओपन करना है। उसके बाद आप थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आइएगा, एडिशनल सेटिंग में चला जाइएगा। हो सकता है आपके फ़ोन में एडवांस सेटिंग भी होगा, आप सिंपली उस पर क्लिक कर दीजिएगा। सब फ़ोन में अलग अलग सेटिंग रहता है। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक्सेसिबिलिटी सेटिंग दिखाई देगा आपको, उससे ऊपर एक दिखाई देगा क्लियर स्पीकर। आपके सभी फ़ोन में ये रहता है, आपको सिंपली क्लियर स्पीकर पे क्लिक करना है। और ये सेटिंग आप सभी लोगों के फ़ोन में बंद रहता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है, प्ले 30 सेकेंड ऑडियो टू क्लियर द स्पीकर। मतलब आपको इसको एक बार ऑन कर देना है। ऑन करके उसके बाद 30 सेकेंड तक आपके फ़ोन में ये एक साउंड प्ले होगा, जिसके बाद आपका मोबाइल का स्पीकर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा नया की तरह। अगर एक बार में नहीं होता है तो आप दूसरा बार फिर कर सकते हैं, दूसरा बार में नहीं होता है तीसरा बार कर सकते हैं। जितने बार में आपका लग जाएगा कि हाँ सही हो गया, स्पीकर पहले के जैसे आवाज़ आ रहा है, उसके बाद आप इसको बंद कर दीजिएगा। उसके बाद आपका मोबाइल का स्पीकर बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। बस आपको एक बार क्लिक करना है इस पर, उसके बाद हो जाएगा। चलिए मैं बैक कर देता हूँ। हमको अभी मेरे फ़ोन में आवाज़ सही है इसलिए मैं नहीं कर रहा हूँ। अब अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो आप सिंपली इसको ऑन कर दीजिएगा। ओके कर ऑन कीजिएगा, ओके का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कीजिएगा। बस ये सेटिंग आपके फ़ोन में इनेबल हो जाएगा। आपको लग जाएगा कि अब स्पीकर का आवाज़ ठीक हो गया, तब सिंपली इसको आके बंद कर दीजिए। आज बस यही वो हिडन सेटिंग है, आपके फ़ोन में ज़रूर सभी लोगों के फ़ोन में होगा। बस आप लोग ये सेटिंग कर लीजिएगा। उसके बाद आपका मोबाइल का स्पीकर से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए गाइज, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।